सोनालिका में टर्बो विसिल डालेंगे। ये देखिए टर्बो विसिल है। हमारे इधर तो 500 की पड़ी है, आपके इधर कितनी पड़ी है बताना। इसको निकालते हैं। थोड़ा हाथ काले हो रहा है साइलेंसर में, लगा के देख रहा था, फिर ध्यान आया वीडियो बनाना। जिसमें कितने नट हैं? 2 नट हैं। चलो मैं कस के बताता हूँ। तो गाइस अपन ने कस तो ली है, अब इसको भी चेक करना है। थोड़ी और टाइट हो जाती तो बाद में करेंगे, पेचकस से हो जाएगी। भाई लोग जिस सुन सकते हो आप लोग साउंड ट्रैक्टर का, ट्राली का ज़्यादा आ रहा है। भाई लोग कच्चे रास्ते विसल की आवाज़ सुनो, अकेले छोड़ूंगा मैं, देखना। यही तो आनंद है यार।